हसन एक खास बच्चा था। वो दुनिया को सबसे हटकर देखता था। जहाँ सब लोग आम चीजें देखते, वहाँ हसन कुछ नया सोचता था। एक दिन हसन ने अपनी पेंसिल से कागज पर एक दरवाजा बनाया। वो मुस्कुराया और बोला, काश ये दरवाजा असल में खुल जाए। अचानक दरवाजा चमका और वाकई खुल गया। हसन अंदर गया। वहाँ एक जादुई दुनिया थी। हर चीज पेंसिल और रंग से बनी हुई थी। आसमान, दरख्त, पहाड़ सब ख्वाब जैसे थे। पेंसिलों का बादशाह सामने आया। वो बोला, खुश आमदीद हसन, तुमने हमें बनाया है, अब हमें बचाना भी तुम ही को है। हसन हैरान रह गया। तब एक काला बादल आया, सब चीजें मिटने लगे। काला दुश्मन बोला, मैं ख्वाबों को खत्म कर दूंगा। हसन ने अपनी पेंसिल उठाई। वो रोशनी, उम्मीद और हमत बनाता गया और बोला, ख्वाब रोशनी होते हैं और रोशनी कभी खत्म नहीं होती।